भाई ने गाड़ी ली है और ये इस्लामाबाद से अल शरीफ ऑटो पे आए हैं। इनकी गाड़ी के अंदर जो फॉल्ट है वो क्या क्या है, एक तो इनकी गाड़ी के एक्सल रॉड चेक करें जरा, ये इनके बोर्ड फटे हुए हैं, ये डैमेज हुए हैं, जिसकी वजह से गाड़ी की सीधे चलते हुए वाइब्रेशन आती थी और कटाई में किड़ किड़ की आवाजें आती थी। तो हमने क्या किया, इनकी गाड़ी की एक्सल रॉड मुकम्मल चेंज कर दिए, जिससे ये गाड़ी की कटाई में जो किड़ की आवाजें हैं वो तो खत्म हो गई और सीधे चलते हुए वाइब्रेशन भी खत्म हो गई। लिहाजा एक चीज आपको बताते चलते हैं कि गाड़ी के अंदर ओरिजिनल और जेन्युइन पार्ट्स यूज करें, वरना आपकी गाड़ी का नुकसान हो सकता है। नुकसान इस सूरत में हो सकता है कि ये तो एक वक्त पर अगर आपने ये काम करवाया होता तो नुकसान ना होता, इसमें भाई का भी कसूर नहीं। इन्होंने गाड़ी चंद दिन पहले नहीं ली है और नई गाड़ी के अंदर इतने ज्यादा इनको काम करवाने पड़ गए। ये गियर के अंदर ऑयल किसी और कंपनी का डाला है, हालांकि इसके अंदर HTF2 व्हाइट कलर का होंडा का ऑयल आता है वो डाला जाता है। जुगाड़ देखें, ये ग्रिप के वायरें डायरेक्ट डाली गई हैं, ये भी गाड़ी मिसिंग कर रही तो किसी ने डायरेक्ट वायरिंग डाल दी है। तो गाड़ी के अंदर आग लगने की मेन वजह ये होती है जब गाड़ी के अंदर अल्ट्रेशन की जाती है। अल शरीफ ऑटो केयर, EFA इलेक्शन एंड कार। अल्लाह हाफिज़।